हेलो जी, राधे राधे, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते आप लोग बहुत अच्छे। आप सभी का स्वागत है, वेलकम हमारे यूट्यूब चैनल में। फटाफट जुड़ जाइए। देखिए हम अभी जा रहे हैं स्टेशन। आप लोग को जाना है घूमने तो चलिए घुमाते हैं। घूमे कहाँ जाएंगे? दीघी। हमारे वीडियो को लाइक कमेंट फॉलो सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। बन रहा है पटरी ट्रेन की। देखिए सीतामढ़ी के स्टेशन बन रहा है। सब बना रहा है।